जब मैंने मना किया था ना ये नहीं खाना है। सर आप तो संडे आज तो आइसक्रीम खा ही सकते हैं। संडे तो आइसक्रीम खा। हाँ बेटा बेटा रुको, पहले इनकी क्लास लगा दूं मैं, मिलता हूँ आप लोगों से। सर घर पे कैसे आइसक्रीम बनेगी? घर पे सब बनेगी, बताऊँ कैसे बनेगी? आजा तू भी इधर, तू क्या बच रहा है? दूध आता है ना, दूध है ना, दूध को पहले बॉईल कर लेना। बॉईल करने के बाद उसमें पता क्या डालना है? काजू का पेस्ट डालना है। काजू का पेस्ट डालने के बाद उसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर और केसर आता है ना, केसर डाल देना उसको, फिर वो गाढ़ा हो जाएगा। उसको डालना मिक्सी में, थोड़ा सा डाल देना गुड़ मीठा करने के लिए। उसको बाद में घर पे गिलास में डाला, ऊपर पेपर लगाया, वो एक ढक्का आता है वो ढक्का डाला, रात को फ्रिज में रख दिया, घर की कुल्फी तैयार हो जाएगी। और आज के बाद दिखा है ना